तो हेलो फ्रेंड्स, आप सभी को स्वागत है मेरे चैनल। फ्रेंड्स, आज हम आप लोग बताने वाले कि आप लोग वन प्लस नॉट 2 में जो है स्क्रीन लॉक कैसे लगा सकते हैं, वो भी मिनटों के अंदर ही। तो चलिए बिना देर के वीडियो सुनकर। तो सिंपली फ्रेंड्स, आपको करना क्या है, यहाँ पे आपने सेटिंग को ओपन कर लेना है। सेटिंग ओपन करने के बाद फ्रेंड्स आपको ऊपर की तरफ स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद फ्रेंड्स देख सकते हैं हमारा यहाँ पर आपको दिखेगा यहाँ पे पासवर्ड एंड सिक्योरिटी। सिंपली इसी पर आपको क्लिक करना है। चलिए मैं कर दिया क्लिक। उसके बाद फ्रेंड्स आपको फिंगरप्रिंट लगाना हो या फिर स्क्रीन लॉक लगाना हो, फेस लॉक या फिर प्राइवेसी पासवर्ड, आपको कुछ भी लगाना हो तो आप कैसे लगा सकते हैं। तो हमको क्या करना है, यहाँ पर फिंगरप्रिंट लगाना है। चलिए मैं फिंगरप्रिंट पर क्लिक किया। उसके बाद यहाँ से कंटिन्यू कर देता हूँ। इतना करने के बाद फ्रेंड्स आपको करना क्या है, सबसे पहले फ्रेंड्स आपको यहाँ पर एक पासवर्ड लगाना है अपनी स्क्रीन पर, चाहे पैटर्न लगाए या फिर कुछ भी। तो चलिए मैं पैटर्न को लगा देता हूँ। आपको यहाँ पर वेट करना है 5 सेकंड तक। उसके बाद अभी ये खुल के आ जाएगा, कंटिन्यू कर देंगे। उसके बाद फ्रेंड्स हम कोई भी स्क्रीन लॉक यहाँ पे लगा देंगे। तो मैं चलिए स्क्रीन लॉक लगा देता हूँ, फिर से कंफर्म करता हूँ। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ से ओके कर देता हूँ। उसके बाद अब सिंपली आपको कुछ नहीं करना, यहाँ पे जो फिंगर वाला ऑप्शन दिख रहा होगा यहाँ पे फ्रेंड्स, इसी पर आपको दबा के छोड़ना है। आपने फिंगर को उठा के इसमें रखना है, फिर उठाएं, फिर रखें, फिर उठाएं, जब तक ये पूरा भर नहीं जाता फ्रेंड्स। आप इसको उठा के रखते रहिए, उठाते रहते रहिए, जब तक ये हमारा हो रहा है। देख सकते हैं ये हो गया फ्रेंड्स। आप दोबारा फिर आपको यहाँ पे लेगा बढ़ा के आप जिसका जो हो वहाँ पे रख सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे डन कर देना है फ्रेंड्स। सिंपली ये है जो हमारा वो लग गया फ्रेंड्स। देख सकते हैं फ्रेंड्स ये हमारा लग चुका है। हम देख सकते हैं, एक बार हम आपको दिखा दें फ्रेंड्स। देख सकते हैं हमारा जो है यहाँ पे स्क्रीन लॉक लग चुका है। ये देख सकते हैं हमारा फिंगर ऐड हो चुका है। और हम यहाँ पे फिंगर पर जैसे हम हाथ धरेंगे, इसे देख सकते हैं यहाँ पे फिंगर रखा, जैसे ही हमारा वाइब्रेट हो गया और यहाँ पर हमारा फ़ोन जो है खुल के आ चुका है फ्रेंड्स। तो आप ऐसे भी अपने मोबाइल में लॉक लगा सकते हैं। तो फ्रेंड्स हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ आप लोग हमारे वीडियो को लाइक करें और चैनल पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो, तब तक के लिए आप सभी को हमारा नमस्कार।